जय माता दी। बहुत बार बच्चे मुझे कहते हैं सर मेरी आई साइड -0.25 है, क्या मैं मर्चेंट नेवी ज्वाइन कर सकता हूँ। कभी कोई बच्चा आ जाएगा कहेगा सर मेरी आई साइड 1.25 है, क्या मैं मर्चेंट नेवी ज्वाइन कर सकता हूँ। भाई मुझे आपकी आई साइड -0.25 1.25 से कोई मतलब नहीं है। प्लीज जाइए ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट के पास, आई साइड चेक करने वाले उससे पूछिए कि क्या मेरी आई साइड 6/6 है या 6/9 है या 6/12 है या 6/18 है। ये मेरे लिए जानना जरूरी है, क्योंकि अगर आप डेक साइड ज्वाइन कर रहे हैं, डीएनए जाना चाहते हैं, तो आपकी दोनों आई साइड 6/6 होनी चाहिए, या फिर वर्स्ट केस के अंदर एक 6/6 और एक 6/9 यही चलेगी। इंडियन साइड जाननी है तो मेरे बाकी वीडियोस देखिए। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी। -0.25 1.25 से कोई लिंक नहीं है मर्चेंट नेवी आई साइड का। जय माता दी।